मिस्टर बीट्स के गोल्डन प्ले बटन। चोर चोरी करके कौन सी गाड़ी में ले जा रहा है? इनमें से किसी न किसी एक में ले जा रहा है। आओ देखते हैं। मुझे लगता है कि यही गाड़ी है। आज इस गाड़ी और चोर का पापड़ बना दूं, मगर उसे मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहते हैं मैं उन्हें पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करके कमेंट में जय मां सरस्वती लिख देना। इस गाड़ी का पापड़ बन गया।